ये है मेरी 2004 की सुजुकी ऑल्टो। ये गाड़ी मैंने एक ऐसी खातून से ख़रीदी है जिनके पास ये पूरे 21 साल से मौजूद थी और अब मैं इसका सेकंड ओनर हूँ। ये पाकिस्तानी ऑल्टो से बड़ी मुख्तलिफ होती है। आने वाली वीडियोस में हम इसका बम्पर चेंज करेंगे, दरवाज़ा चेंज करेंगे, बम्पर पॉलिश करेंगे, नया साउंड सिस्टम इंस्टॉल करेंगे और करेंगे इसमें बहुत सारे छोटे बड़े काम। तो स्टे ट्यून रहिए।